અદાણી ક્લબમાં નવરાત્રિની ભવ્ય ઉજવણી અદાણી શાંતિગ્રામ ટાઉનશીપમાં ગોલ્ફ એન્ડ કન્ટ્રી ક્લબના હજારો સભ્યો મહેમાનોને ગરબા પ્રેમીઓ એ ફોક ફ્યુઝન ગરબા બે હજાર પચીસમાં ભાગ લઈ ગરબા કરી માની ભક્તિ કરી નવરાત્રિનો મહત્વની ઉજવણી કરી હતી જેમ જેમ આ નવરાત્રિ સમાપન નજીક આવી રહી છે તેમ તેમ ખાસ કરીને ગરબા પ્રેમીઓમાં ઉત્સાહ વધી રહ્યો છે નવરાત્રિના મહોત્સવને પોતાની ઉર્જા થકી સંપૂર્ણ રીતે પોતાનામાં રૂપાંતરિત કરી દીધો છે અદાણી રિયાલિટી અને બેલ્ડવેડ ક્લબ દ્વારા આયોજિત ગરબા મહોત્સવમાં સાંજે આધ્યાત્મિક ઉર્જા દ્વારા ગરબા પ્રદર્શનો કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં મોટી સંખ્યામાં ખેલૈયાઓએ નવરાત્રિના ઉજવણીમાં જોડાયા હતા બેલવેડર ગોલ્ફ એન્ડ કન્ટ્રી ક્લબના પ્રમોટર અને એમડી રાકેશ શાહે જણાવ્યું હતું કે બેલવેડરમાં આટલા બધા લોકો નવરાત્રિની ઉજવણી जो हमें आटला आनंद उत्साह करे तो जुड़े मैं खूब आनंद बताऊँ के जय माता दी आप लोग सब इन्जॉय कीजिए गरबा के लिए और मैं भी माता रानी में बहुत मानता हूँ और मैं यहाँ आया हम लोग शैशो भाई ने बुलाया अंकल ने बुलाया और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ जहाँ पे भी ये बुलाएंगे मैं वहाँ हूँ अभी पता नहीं वहाँ जाके ही पता चलेगा कि क्या करना है पहले मैं माता से ये प्रार्थना करूंगा कि बारिश उसके बस इंजॉय करने वाला हूँ काफी टाइम के बाद यहाँ आया हूँ और मजा करूंगा जाऊंगा देखा मिलूंगा सबसे गुजराती थाली एक्चुअली आज गया। दोपहर को जिस टीम के साथ मैं काम कर रही थी ज्यादातर लड़कियाँ थी और गुजराती थी Uh, मैं मैसेज देने के अलावा आई थिंक मैं उनसे सीख के जा रही हूँ गुजराती लड़कियों से अपार्ट फ्रॉम केम छो सारो छो, uh, नहीं सारू सारू छे छे उन्होंने मुझे खाने के बारे में एजुकेट किया uh, जो मैंने खाया ढोकला दो, पात्रा जलेबी खांडवी सब एंड uh, उन लोगों ने गरबा का एक स्टेप भी सिखाया तो आई थिंक मोर देन गिविंग समथिंग यहाँ कुछ ज्ञान देने के बजाय मैं कुछ लेके जाना चाहूँगी जो मैं लेके जा रही हूँ ऑलरेडी तो आई एम वेरी वेरी हैप्पी ये मेरा पहला विजिट है अहमदाबाद में स्पेशली ड्यूरिंग दिस वेरी स्पेशल इवेंट एंड ओकेजन जो सही बोलूँ तो मुझे इसकी अहमियत यहाँ आकर पता चली है और आई वॉज आई एम स्टिल लुकिंग फॉर्वर्ड कि मैं वहाँ जाऊँ और देखूँ Uh, क्योंकि मैंने इतना सुना है गरबा के बारे में कि लोग सारे लोग चाहे लड़की हो चाहे uh, मेल हो फीमेल हो सारे मग्न हो के खेलते हैं और मैं वो फील करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने आज तक अनफॉर्चुनेटली फील नहीं किया है बट थैंक्स टू हिम थैंक्स टू दिस इवेंट कि मैं आज यहाँ आ पाई और uh, मैं यहाँ वो फील करूँगी वो एक्सपीरियंस करूँगी वो जादू वो एनर्जी एंड वो मैं यहाँ से लेकर जाऊंगी अपने साथ जो मैं हमेशा जिंदगी भर के लिए आई याद रखूँ बहुत हर जब जब मेरा बीस पच्चीस साल से गुजरात हमेशा लगभग लगभग हर नवरात्रा में आना हुआ ही है कभी अहमदाबाद कभी बड़ोदरा कभी सूरत अहमदाबाद में ज़्यादा चक्कर लगे और मैं नवरात्रा में गुजरात आना बहुत अच्छा लगता है प्राउड फील करता हूँ राकेश भाई हमारे मनीष भाई हमारे आज विनीत भाई के साथ पूजा जी के साथ में संजू बाबा के साथ में बहुत सारे लोग हैं जिन और आप सबके साथ में आज हमें भी शाम को माता रानी के डांडिया में होने का सौभाग्य मिला है जैसा विनीत ने कहा कि आज थोड़ी बारिश ज़्यादा हो रही है लेकिन गुजरात में डांडिया करना हो और थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही हो तो उसका मज़ा ही दूसरा है सोने सुहागा है अच्छे से खूब डांडिया माता रानी का खूब इंजॉय कीजिए खूब अपने आप को माता रानी में रमिए और पूरे विश्व की कल्याण की कामना करिए मैं तो बहुत सारी उम्मीद के साथ आया हूँ नवरात्रि में पहली बार अहमदाबाद आया हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है बहुत सारे नए मित्र भी बन रहे हैं और बहुत सारे पुराने मित्रों से मिलने का मौका मिल रहा है नवरात्रि अपने आप में एक अद्भुत ये नौ दिन होते हैं जिसमें जो कहा जाता है ना शिव और शक्ति ये दो शक्तियाँ जो हैं ये मिल के पूरे संसार को चलाती हैं तो जो शक्ति हैं वो माँ हैं तो उनका ये पूरा पर्व है नौ दिन तक हम हवन करते हैं पूजन करते हैं जप करते हैं घर में पूजा पाठ चलती है जैसा राजपाल भाई ने बोला शारीरिक रूप से भी एक शुद्धिकरण चलता है और मानसिक रूप से भी एक शुद्धिकरण चलता है और ये शुद्धिकरण जब शरीर का होता है तो शरीर बहुत अच्छे से कार्य करता है तो इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कहा गया है कि स्वास्थ्य के लिए शरीर के लिए कहा गया है कि धर्मार्थ काम मोक्षाराम आरोग्यम मूल मुत्तम धर्म अर्थ काम मोक्ष इसका मूल है आरोग्य आरोग्य जो है ये सिर्फ फिजिकल नहीं होता क्योंकि जो हेल्थ की डेफिनेशन कही गई है आयुर्वेद में बहुत पहले कही गई थी सम दोष समागनिश्च समातु मलतिय प्रसन्न आत्म इंद्रियार्थ मन स्वस्थ इत्यभिधीयते। तो इसमें फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ हर हेल्थ की बात की गई थी और ऋषियों ने हजारों साल पहले ये बात कही बहुत बाद में एलोपैथ की तरफ से जो डब्ल्यू एच ओ की तरफ से हेल्थ की डेफिनेशन आई हेल्थ इज अ कंप्लीट स्टेट ऑफ फिजिकल मेंटल सोशल एंड स्पिरिचुअल एंड स्पिरिचुअल बहुत बाद में जुड़ा है And spiritual well being and not merely नॉट absence of ऑफ एनी डिजीज एंड to तो हमारे देश में ऋषियों को बहुत पहले इन चीज़ों का आभास था कि कब देश काल परिस्थितियां जब करवट लेती हैं एक मौसम से दूसरे मौसम की तरफ जाते हैं तो शरीर का शुद्धिकरण क्यों ज़रूरी है और वो सब कुछ उत्सव के साथ होता है इसलिए हमारे देश में आप देखेंगे बहुत सारे उत्सव मनाए जाते हैं और उसके पीछे ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसे उन लोगों ने हमारे समाज को दिया है अगर हम उसको समझें उसे आगे बढ़ाएं तो इसमें समाज का और सबका कल्याण है और जो सिनेमा के लिए जैसा राजपाल भाई ने बोला बहुत सारा प्रेम कलाकार को मिलता है और छावा के बाद पूरे देश में कहीं भी जाता हूं तो जो प्रेम मिल रहा है ये ऐसा ही है जैसे अभी जो बारिश हो रही है बाहर ऐसे प्रेम की बारिश मिलती है और एक कलाकार को यही चाहिए होता है मैं बड़ा खुश हूँ पूरे अहमदाबाद को पूरे गुजरात को नवरात्रि की शुभकामना जी भक्ति जाई जाने आप कल्चर ये जो एमना मन में समाज मे करवा खूबज भावना इच्छा है नवी जनरेशन सुख સંસ્કૃતિ જાળવવા માટે શું કરવું જોઈએ એ મેસેજ આપશે બધાની સાથે દાંડિયા ખેલશે અને ગુજરાતી થાળીનો આસ્વાદ માણસે એમને જે ઓરિજિનલ જે ગરબા થતા હતા દાખલા તરીકે આપણે આ નવરાત્રીમાં પહેલા દિવસે અતુલ પુરોહિતે જે રીતે લાઈન બંધ શેરી ગરબા કર્યા હતા એ શેરી ગરબા એમને ખૂબ પસંદ છે અને એના હિમાયતી છે આપણા જે જૂની સંસ્કૃતિ જાળવવા માટેના પ્રયત્નો વધારે સ્ટ્રોંગ કરીશું એ બધા જ આપણા જે સંસ્કાર છે જળવાઈ રહેવા જોઈએ ફેમિલી માટેનું બોન્ડિંગ ધર્મ પ્રત્યેની ભાવના એ બધામાં આપણે જે કયા કમી દેખાતી હશે તેને સુધારવાનો પ્રયત્ન કરીને આગળ વર્ષો વર્ષ ચાલી રહે એના પ્રયત્નો કરીશું આ પ્રસંગે ઉપસ્થિત રહેલા બોલિવૂડના પ્રખ્યાત અભિનેતા સંજય દત્તે જણાવ્યું હતું કે મને અહીં આમંત્રણ આપવા બદલ અદાણી ગ્રુપનો હું ખરેખર આભારી છું અદાણી ગ્રુપે મહારાષ્ટ્ર સરકાર સાથે મળીને એશિયાની સૌથી મોટી ઝૂંપડપટ્ટી ધારાવીનું પુનઃવસન હાથ ધર્યું છે આ એક એવો પ્રોજેક્ટ છે કે જે મુંબઈ શહેરને બદલી નાખશે અને લાખો લોકોને ગૌરવપૂર્ણ જીવન આપશે મને વિશ્વાસ છે કે અદાણી ગ્રુપ અને ગૌતમ અદાણીના વિઝનને અનુસરીને પુનઃ વિકસિત ધરાવી ભવ્ય સિંગાપુર જેવું દેખાશે હું સમગ્ર અદાણી પરિવારને આટલા મોટા પાયે જીવન બદલવાના મિશનને હું શુભેચ્છા પાઠવું છું ફોક ફ્યુઝન ગરબા બે હજાર પચીસના સમાવેશ સાંસ્કૃતિક અનુભવો બનાવવા અને પરંપરાગત સંગીત અને નૃત્યને સમકાલીન તત્વ મિશ્રિત કરવાનું આયોજન કરાયું હતું આમ ભવ્ય રીતે અદાણી ક્લબ દ્વારા નવરાત્રી મહોત્સવની ઉજવણી કરી હતી દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે आप निहारता रहो एस लाइव न्यूज़ बुलेटिन नमस्कार